गुड मॉर्निंग, आज हच्छे 18 अगस्त। भेवेछिलाम सकालबेला उठे सानराइज देखब, किन्तु सारा रात बृष्टि, बृष्टिते बेरोते पारिनि। एखन 7:30 बाजे, तई समुद्रेर पाड़ेर जन्य प्रचुर ट्रेन आछे हावड़ा शियालदह शालिमार थेके, सेगुलि आपनारा अनलाइने देखे निजेदेर सुविधा अनुयायी केटे नेबे। আর বাস তো দেখালাম বিসি রায় মার্কেট মনুমেন্ট সংলগ্ন এলাকায়, ওখানে একটা বাসস্ট্যান্ড রয়েছে, আরেকটা বাসস্ট্যান্ড রয়েছে বাবুঘাটের সামনে, ওখান থেকেও ভারতবর্ষের বিভিন্ন জায়গার বাস ছাড়ে, এমনকি পুরীরও বাস ছাড়ে। সেগুলো আপনারা আপনাদের সময় অনুযায়ী দেখে বুঝে কেটে দিন। দারুণ লাগছে, কিন্তু উপরে টাপুর টুপুর বৃষ্টি পড়ছে, তার মধ্যে ছাতা নিয়ে হাঁটতে, এই বর্ষার পুরীর সমুদ্র আর সমুদ্রের বীচ অসাধারণ অসাধারণ। এর সৌন্দর্য মাধুর্য বলেও বোঝানো অসম্ভব, নিজে চোখে না দেখে। তাই ছাতা ক্যামেরা ধরে চায়ের চুমুক। পুরী সব সময় জেগে আছে, রাত্রিরে বলুন দিনে বলুন, বৃষ্টিতে কিছুটা সময় ফাঁকা ছিল ভোরবেলা, এখন আবার জেগে উঠেছে। দেখুন বৃষ্টিও আমাদের হার মানাতে পারবে না, এই উদ্যমটি। আচ্ছা, আপনারা উড়িষ্যা পুরীতে তো সবাই ঘুরতে আসে, কিন্তু ঘুরতে আসে বাবা জগন্নাথ দেবকে দর্শন করার পর, এবার আপনাদের মনে সবারই ইচ্ছা থাকে যে সাইট সিন করবো। সাইট সিন কোথা দিয়ে কীভাবে করব, প্রাইভেটে করব না ওটিডিসির যে সাইট রয়েছে, অফিস রয়েছে, সেখান থেকে ট্যুর বুক করে করব। সব থেকে বেস্ট হবে আমার অভিজ্ঞতা, আমার এক্সপিরিয়েন্স দিয়ে। আমি প্রাইভেটেও সাইট সিন করেছি এবং ওটিডিসির প্যাকেজ নিয়েও সাইট সিন করেছি। সেই সম্বন্ধে এখানের যে অফিসে রয়েছে স্টাফ, ওনার মুখ থেকে একটুখানি সামান্য জেনে নিই, তাহলে আপনাদেরও খুব সুবিধা হবে। আসুন। নমস্তে ম্যাডাম। ইধার কা প্যাকেজ থোড়া বাতা দিয়ে। हमारा अभी दो ट्रिप अवेलेबल है। पहला वाला तो गोल्डन ट्रायंगल है, जो रामचंडी टेम्पल, चंद्रभागा बीच, सन टेम्पल कोणार्क, धौली शांति स्तूप, लिंगराज टेम्पल और भुवनेश्वर सिटी और खंडगिरी, उदयगिरी और नंदनकानन वगैरह देते हैं। और दूसरा वाला एक नया वाला ट्रिप शुरू हुआ है, जो 10 साल पहले बंद हो चुका था, अभी शुरू हुआ है, ट्रिप टू बरकुल चिलिका लेक, जो आप जाते थे ना सातपड़ा चिल्लिका देखने के लिए, डॉल्फिन वगैरह। हाँ। वो ट्रिप हमारा बंद हो चुका है। और दूसरा वाला जो ट्रिप है बरकुल लेके जाएगा, यहाँ से 120 किलोमीटर दूर चिल्लिका लेक, जो ओरिजिनल चिल्लिका कहते हैं, जिसे काली माता का टेंपल है उस, मतलब उसके अंदर सी माउथ के अंदर, जो बहुत अच्छा वाला जो व्यू है, नेचुरल व्यू है, बहुत अच्छा है। मैंने सजेस्ट की आप एक बार जरूर इसे ट्राई कीजिए। और रास्ते में उग्रतारा टेंपल रहेगा और छोटा सा एक वाटरफॉल रहेगा, बाकी आपका वो बरकुल ट्रिप एंड होता है। और बाकी आपका पर हेड आता है जो गोल्डन ट्रायंगल 535 पर हेड, और एक्स्ट्रा चार्जेस जो एंट्री फीस वगैरह लगता है, और बरकुल में 150-200 के अंदर जो बोटिंग चार्ज लगता है। माने चिल्का जी, चिल्का में चिल्का पर हेड कितना पड़ रहा है? पर हेड उसका 685 आता है। 685 सुबह कब से शुरू? 6:30 बजे, दोनों ही ट्रिप हमारे 6:30 बजे जाएंगे, 12-13 घंटा का टूर है। लौटते वक्त आपको 7-7:30 बज जाएगा। थैंक यू मैडम।
जनरल इन्फॉर्मेशन देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार। अच्छा এখন আমার প্ল্যান হচ্ছে ট্যুর, আমি এখন রঘুরাজপুর দেখতে যাচ্ছি। রঘুরাজপুর হয়ে ওটিডিসির যে পান্থ নিবাস আছে সেখানে আজকে লাঞ্চ করব। তো আমি এই অটোটা ঠিক করেছি, আপনারাও এরকম অটো ঠিক করে নেবেন। অটোতে আমার 500 টাকা পড়েছে, এই কটা জায়গায় নিয়ে যাবে, নিয়ে আসবে। সঙ্গে মাও রয়েছে, মায়ের যাওয়ার ইচ্ছা নেই, তাও মাকে নিয়েছি সঙ্গে। চলুন রঘুরাজপুরে গিয়ে রঘুরাজপুর যাওয়ার পথে এই মন্দিরটা পড়ল, চোখে দেখলাম বাতমঙ্গলা মন্দির, দর্শন করেই যাই। আর আজকে কি করে যা রাস্তাঘাটের অবস্থা, সিনিয়র বয়স্কদের একটু প্রবলেমই হয়। এখন ভালো লাগে, ভালো লাগলেই ভালো, কি বলবো। রঘুরাজপুর এই যে গেটটা দেখছেন, আর আমার পিছনে মন্দির রয়েছে, কেন এখানে অনেকগুলো রঘুরাজপুর রয়েছে। এইটাই হচ্ছে অরিজিনাল রঘুরাজপুর, আর এ রঘুরাজপুরের ইতিহাস অনেক প্রাচীন, খ্রিস্টপূর্বাব্দের 5 থেকে 10। আর এইখানেই হচ্ছে কেলুচরণ মহাপাত্রের জন্মস্থান, আর ওড়িশির যে নৃত্য জন্মস্থানও এটা বলতে পারে। এখানে বিভিন্ন ধরনের ক্রাফট, পটচিত্র সব কিছুই এখানে হয়। চলুন, আমার পিছনে ওনাদের স্ট্যাচু লাগানো আছে, দেখুন। এটা হচ্ছে কেলুচরণ মহাপাত্র, আর ইনি হচ্ছে মাগুনচরণ দাস, পদ্মশ্রী গুরু মাগুনচরণ দাস, ডক্টর জগন্নাথ মাহাতো, আর ইনি হচ্ছেন ডক্টর জগন্নাথ মহাপাত্র। এখানে যে পটচিত্র ফাউন্ডেশনের মেন মেম্বার বা প্রতিষ্ঠাতা ইনি। ये पेंटिंग हमारा कोविड के टाइम में बना था। क्यों बना था? हमारा कोविड में कुछ फेक विलेज, हमारा गांव के लिए कुछ फेक विलेज बन गया था, इसीलिए हम लोग को गवर्नमेंट ने बोला हमारा गांव में कोई टूरिस्ट नहीं है, हम लोग परेशान है, इसीलिए गवर्नमेंट ने बोला एक काम करिए, हर दीवार के ऊपर पेंटिंग बनाइए। इसीलिए हर दीवार के ऊपर पेंटिंग बनाए, कुछ फेक विलेज चला गया और एक दो फेक विलेज है। ये असली रघुराजपुर का आइडेंटिटी है। चलिए आगे, कौन पूरा ऊपर वाला पुराना पेंटिंग 6 नया पेंटिंग क्या है, ये बलराम सुभद्रा और जगन्नाथ जी। बलराम का वाइफ उनका होता है रेवती, और जगन्नाथ जी का हस्बैंड होता है अर्जुन, और जगन्नाथ जी का गुरु रखनी माता। एकजुन ऐतिहासिक कहे विभिन्न हाथी काल विभिन्न कैप गुण होती है। ये ताल पता है, ताल पता है, पत्ते के ऊपर लिखने से कहानी क्या है इसमें? ये भगवान किशन जी का लाइफ स्टोरी है। अच्छा, इसका प्राइस क्या पड़ेगा? ये आएगा 95,000। पुराना पेंटिंग है, मेरा दादाजी का पेंटिंग होता है। पहले हमारा गांव का नाम था रघुनाथपुर, रघुनाथपुर में इसी टाइम ये पेंटिंग था। रघुनाथपुर क्यों था? हमारा गाँव में सिर्फ भगवान रामचंद्र आए थे, आगे ये पास में कप्तेश्वर महादेव को स्टॉपिंग नहीं थी, इसलिए हमारा गांव। मेरा नाम सुरेंद्र साहू, मेरा मोबाइल नंबर 9776773977। Yeah.
केलुचरण का जन्म माटी है, केला का पेड़ लगता है ना उधर जन्म बामदेव दास से बोला बामदेव दास। नमस्ते, माय नेम बामदेव दास, मैंने रघुराजपुर आर्टिस्ट है। माय मोबाइल नंबर 9938246780। प्लीज विजिट रघुराजपुर साइट 156 फैमिली लेके हमारा एक गांव है। हमने जो बनाते हैं जगन्नाथ मंदिर में जो पट बना होता है, जगन्नाथ भगवान को स्नान यात्रा किया जाता है, इसी टाइम में भगवान जी बुखार में पड़ते हैं। जब बुखार में पड़ता है इसी टाइम में कैनवास का हम यूज करते हैं। ये जो कैनवास होता है, देख लीजिए, कैनवास का नाम होता है पट। ये जो कैनवास बना होता है इसके लिए 3 लेयर कॉटन कपड़ा और भाई चौक इमली का बीज देके ये कैनवास को हमने बनाता है। ये जो कैनवास का नाम होता है पट, ये इसका ऊपर जो पेंटिंग बनाते हैं इसका नाम होता है उड़िया में चित्र। ये होता है पट, इसका ऊपर जो हैंड में पेंटिंग करता है इसका नाम होता है उड़िया में चित्र। दोनों मिला के होता है पट और चित्र। इनादेर एखाने स्टोन और उडेर उपरे विभिन्न क्राफ्ट विभिन्न हाथेर काज गुलो देखुन। প্রত্যেকটা ঘরে শিল্পের সম্ভার, দারুণ দারুণ হাতের কাজ, সুভিনিয়ার। ত্রিলোচন দাস, রঘুরাজপুর, আর মেরা মোবাইল নম্বর হে 9937791308। এসব কা ये ग्रेनाइट ग्रेनाइट पत्थर में बना हुआ है। गरुड़ भगवान ये 4000 का है और वो 1 फिट का होता है। अच्छा, छोटा? और छोटा मैंने गणपति ये बनाया है सीसेल का ऊपर, लेकिन पत्थर में बनाया है। ये क्या प्राइस है? ये 1200 में आता है। 1200। और यहाँ मैंने एक रॉक बनाया है जगन्नाथ जी का स्टोन में, घोड़ा लगा हुआ, इसका नील चक्र लगा हुआ, मंदिर में जगन्नाथ बैठे हुए पत्थर में। इसका क्या प्राइस है? इसका 1500। कास्टा देखो, कत बाड़ी, कत सुंदर, सत्य असाधारण। ये वाला है विष्णु और शिव जी का, जगन्नाथ का मुख है, शिव जी का शरीर है, इसको हरिहर बोलते हैं। जगन्नाथ स्वयं विष्णु है और महादेव दोनों का मिलन है। और मैं विश्वकर्मा बनाया इधर, ये विश्वकर्मा का मूर्ति है। এই ক্রাফটগুলো কিরকম প্রাইস?
আমি এখন রঘুরাজপুরের গ্রামের ভিতরে রয়েছি। প্রত্যেকটা ঘরে এই শিল্প সম্ভার রয়েছে। মন্দির ইয়ে গ্রামটা ঘুরে ঘুরে দারুণ সুন্দর গ্রামটা দেখুন। গ্রামটার আশেপাশে আমি এখন ওটিডিসির পান্থ নিবাসে লাঞ্চ করার জন্য এসেছি। এখানকার পরিবেশটা দারুণ সুন্দর, আশেপাশটা দারুণ সুন্দর দেখুন। চলুন রেস্টুরেন্টের ভেতরে যাওয়া যাক। টোটাল ইনফরমেশন দেওয়া হয়। ফিজিক্যালি বুকিং হতে আপনি অ্যাভেলেবিলিটি রহেগা তো তো অনলাইন কর জানা পড়েগা। ওকে থ্যাংক ইউ থ্যাংক ইউ। মিক্স ভেজ হচ্ছে চিকেন কারি, মা শুরু করে দিয়েছে। আমি তো তখন লাঞ্চটা সেরে নিই আর এই ভিডিওটা লম্বা করবো না, কেন রঘুরাজপুরে অনেকটা বড় হয়ে যাবে। তাই দেখা হচ্ছে নেক্সট ভিডিওতে। বাই বাই।